आपको पता है, अगर सही में किसी का कैरेक्टर जानना है और आप उस इंसान के साथ लंबे समय तक रह पाएंगे कि नहीं, अगर ये आपको चेक करना है तो 14 दिन की उनके साथ आप ट्रैवल ट्रिप पे चले जाओ। अगर आप ट्रैवल के बाद, आपने देखा है ट्रैवल के बाद दो चीजें होती हैं, या तो वो लोग एकदम क्लोज आ जाते हैं, बोले मैं इसके अलावा नहीं रह सकता, ये मुझे बहुत पुराना यार मिला है, दोस्त मिला है, लाइफ पार्टनर मिला है, या तो वो ट्रिप के बाद आप बोलते हैं कि ये इंसान का मुंह मेरे को देखना नहीं है।